से चलकर धनबाद को जाने वाली गाड़ी संख्या गाड़ी संख्या 0328 पटना बरौनी पैसेंजर प्लेटफॉर्म नंबर 6 पर खड़ी है। कृपया ध्यान दीजिए, पटना से चलकर गया को जाने वाली गाड़ी संख्या 5 पटना
Mahabodhi Express from Gaya to New Delhi via Sasaram, Bhabua Road, Pandit Deen Dayal Upadhyay is arriving on platform number 3. Train number 1238 Jallianwala Bagh Express from Amritsar to Siaga via Dharwad Asansol is arriving on platform number 3. यात्रीगण कृपया
आने वाली मुरादाबाद अंबाला कैंट के रास्ते जम्मू तवी को जाने वाली गाड़ी संख्या 1-2-2-3-7 बेगमपुरा एक्सप्रेस अपने निर्धारित समय से 30 मिनट की देरी से चल रही है। इसके यहाँ 18:05 पर पहुंचने की संभावना है। आपको हुई से आने वाली गोंडा जंक्शन के रास्ते गोरखपुर जाने वाली गाड़ी संख्या 1-2-5-8-8 अमरनाथ एक्सप्रेस अपने निर्धारित समय से 2:45 की देरी से चल रही है। इसके यहाँ 18:05 पर पहुंचने की संभावना है। आपको हुई असुविधा के लिए हमें खेद है। May I have your attention? Train number 1-2-5-8-8.
जम्मू तवी वाया